हेलो फ्रेंड, ये मैं दो चीज़ों से मेरे छोटा बेबी है 1 से 2 इयर्स का बेबी है। उसे 3-4 दिन से बहुत खांसी हो रही थी। तो मैं इन दो चीज़ों से उसकी खांसी मैंने दूर करी है बनाकर। इसे यूज करोगे आप, आपके बच्चे हैं, उनके छोटे बच्चों की जैसे खांसी होती है वो जल्दी से ठीक नहीं हो पाती। काफ़ी बार उनको दवाई देने के बावजूद भी 2-3 शीशी पिला दी, जब भी उससे आराम नहीं आया। लेकिन मैंने ये दो चीज़ों से उसकी खांसी ठीक करी है। अगर ये आपको वीडियो अच्छी लगे तो आप इसे शेयर करना, कमेंट करना, और कमेंट में मुझसे और भी बच्चों से रिलेटेड कुछ भी चीज़ें बनवानी हो, डाइट वगैरह पूछनी हो, कुछ भी हो तो आप मुझसे पूछ सकते हैं खाने में। तो मैं आपको बताती हूँ ये मैंने दो चीज़ों से कैसे ये बनाया और कैसे मैंने उसे फिंगर की मदद से उसे मैंने सिर्फ चटाया था। चटाना मतलब जैसे हल्का हल्का थोड़ा थोड़ा 2-3 बार बनाओ और उसको हल्का हल्का से चटाओ। लेकिन ध्यान रहे जो अदरक का रस होगा वो नॉर्मली होगा, उसमें कुछ भी पानी ऐड नहीं करना, कुछ नहीं करना, बस ये दो चीज़ें ही रहेंगी। देखो मैंने ये अदरक को का रस जो है मैंने निकाल लिया था। ये देखिए, ये बस इतना मेरे पास अदरक कम है, मैं कल और लाऊंगी। फिलहाल मैंने इसे निकाल लिया है रस। अब मैं इसमें शहद मिलाने जा रही हूँ। आप शहद अगर आपके पास घर का है तो घर का तो अच्छा ही है, लेकिन अगर मार्केट का भी लेते हो तो कोई दिक्कत नहीं पड़ती। तो ये है डाबर का है ये। हाँ जी, तो आप इसमें अगर बच्चा आपका ज़्यादा छोटा है 1 से 2 इयर्स का है तो आप इसमें शहद ज़्यादा मिलाइए अदरक के रस को। अगर बच्चा बड़ा है तो आप दोनों की क्वांटिटी सेम कर सकते हो। देखिए मैंने ये शहद और अदरक मिला दिया है। बस अब इसको स्पून की मदद से मैं अच्छे से हिलाऊंगी। अब ये जो सिरप सा है वो रेडी हो गया है। मैंने तो क्वांटिटी दोनों की सिमिलर लिए है, बराबर क्वांटिटी ली है। अगर आपका बच्चा जैसे मीठा ज़्यादा वो करता है तो आप शहद ज़्यादा भी मिला सकते हैं। देखिए ये बस सिर्फ ऐसे बन गया है। बस इसे आप अपने बच्चे को चटाइए और ये करीबन 2-3 दिन तक लगातार करना है। अगर इससे फ़ायदा हो जाता है तो सबसे बड़ी मेडिसिन इससे कोई भी नहीं है। कहते हैं कि ये हमारे जो बड़े थे, मम्मी वगैरह, दादी जी, वो ये नुस्खे करते थे। तो ये फ़िलहाल मैंने करा है, उसको कुछ तो आराम है। अभी मैं इसको 2-3 दिन लगातार करूँगी तो अधिकतर कहते हैं कि ये आराम आ जाता है इसमें खांसी से। थैंक यू। आप मेरी वीडियो को शेयर करें और कमेंट करें। आपको वीडियो अच्छी लगे तो सब्सक्राइब करना प्लीज़।